હજ યાત્રિના ખાનગી સ્ટેટ ટુર ઓર્ગેનાઇઝર એસોસિએશન દ્વારા અમદાવાદ ખાતે એક ખાસ મીટિંગનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં સાઉદી સરકારે ખાનગી ટૂર ઓપરેટરો માટે હજયાત્રીના કોટામાં વીસ ટકાનો ઘટાડો કર્યો છે જેના કારણે ખાનગી ટૂર ઓપરેટરોને નુકસાન થઈ રહ્યું છે है इसके अंदर जो हमारा इंड ऑपरेटर मौजूद है इंडिया गुजरात के जो माइनॉरिटी ऑफर्स अपर के अंदर से क्वालिफाइड हुए क्वालिफाइड हुए हैं माइनोरिटी हमारा वोट आएगा आठ हजार चार सौ और आठ हजार चार सौ का ऑलरेडी हम सौ परसेंट बुकिंग कर चुके हैं सब तमाम अब इसके अंदर से हम सिर्फ ट्वेंटी परसेंट हाल ही का हमको वोट आम पॉसिबल नहीं है कि ये सब आदि को ले जा सके तो हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूटर ऑपरेटर है इन्होंने सिस्टम नहीं किया कि तो भाई जो प्रायोरिटी जो तो फर्स्ट बुकिंग आएगा हम उसको फर्स्ट ले जाएंगे थर्ड नंबर आएगा इस तरह लोगों सब तो को सबको नंबर दे देंगे अभी हमारे को गिफ्ट का कोटा मिला है और अगर दूसरा गिफ्ट का कोटा मिलेगा तो जिस तरह आपका बुकिंग का इस तरह नंबर से हम आपको कन्फर्म करेंगे जो तो हमारा कोटा आएगा गुजरात असिस्टेंट का उसके अंदर से सिर्फ हम सोलह सौ आदमी को ले जा सकते हैं अभी पॉसिबल है नहीं कि हम ये सब हाजी को ले जाए तो इसके लिए गवर्नमेंट ने हमारे को एक पॉलिसी के अंदर से दी है कि भाई ये जो हाजी बाकी रह चुके हैं इनको आप 2026 के अंदर कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। तो इसके लिए हम जितने भी जो हाजी हमारे असिस्टेंट के क्वालिफा रजिस्टर टूर ऑपरेटर के अंदर जो बुकिंग पूरा करा चुके हैं एजेंट के थ्रू नहीं ડાયરેક્ટ કરા ચૂકે હે ઉસકે લિયે હમ ઉનકો રિક્વેસ્ટ કરતે હે કે આપકો હમ ગુજરાત એસોસિએશન તરફ સે કે આપ ઉનકો 2036 કે લિયે હમ bhejne ki પૂરી બાએ દરી દેજો આ સંદર્ભ મે એક ખાસ મીટિંગ નો આયોજન કરવામાં આવ્યો હતો જેમાં ગુજરાત એસોસિએશન ના મેમ્બર પણ જોડાયા હતા હજ 2025 ના કોટા ની ચર્ચા કરવામાં આવી રહી હતી સાઉદી સરકારે જે કોટામાં ઘટાડીને વીસ ટકા ઓછો કર્યો છે તે અંગે ટુર ઓપરેટરોને ભારે નુકસાન જાય તે સંદર્ભની ચર્ચા વિચારણા પણ કરવામાં આવી હતી સાઉદી સરકારે ખાનગી ટુર ઓપરેટરો માટે હજ યાત્રીના કોટામાં વીસ ટકાનો ઘટાડો કર્યો જેના કારણે ટુર ઓપરેટરને નુકસાન થઈ રહ્યું છે તેઓ સૌનો મત હતો પરંતુ તેમ છતાં પણ આ વર્ષે બધા જ હજ યાત્રીઓને હજ માટે લઈ જવાનું તેઓએ વચન આપ્યું હજ યાત્રીઓ હજ યાત્રા પર જશે તેવું પણ ટૂર ઓપરેટરો यात्रियों कही रहा था परंतु जो कोई हज यात्री हज यात्रा करने जैसे व्यवस्थित आयोजन बद हज करवा मल से खातरी उच्चारी थी सऊदी गवर्नमेंट इस बात में मुताफिक हुई कि आपको हम लोग इंटरनेशनल कोटा जो आपका बावन है उसमें से हम आपको 10,000 का कोटा देंगे फिर भी ऐसे ऐसे अलग अलग बात आ रही थी तो सब सीएचजी को अपने अपने हिसाब से यानी बीस कोटा हमको मिला है अभी भी हमारा 42,000 जो है वो पेंडिंग अभी तक दिया नहीं हम लोग ये कोशिश कर रहे इंडियन गवर्नमेंट ने मोमा ने भी बहुत कोशिश की और इस वजह से जो पहले लाइसेंस दे दिए थे हमको सबसे सब कोटा दे दिए थे वो हिसाब से सब टू ऑपरेटर ने मक्का के अंदर बिल्डिंग का पेमेंट दिया मदीना शरीफ के अंदर बिल्डिंग का पेमेंट दिया एयरलाइंस के अंदर बिल्डिंग का पेमेंट दिया ये सब पेमेंट होने के बाद में ऐसा डिक्लेयर हुआ था कि आपका कोटा कैंसिल हो गया अभी ये जो भी पेमेंट दिया है अगर आप वो होटल में नहीं जाएंगे तो बहुत बड़ा इसका नुकसान होने वाला है उसके बाद में हमारे जो ममा ने एक सर्कुलर निकाला है एक सर्कुलर जो दिया है इसके अंदर इन्होंने लिखा है तो उनको वही जानते हैं कि बहुत बड़ा लॉस हो गया उनके काफी कोशिश के बावजूद भी अभी कोटा मिलने के कोई चांस नहीं है तो उन्होंने जो पॉलिसी बनाई कि 20 परसेंट जो कोटा है हम आपको देंगे उसके अंदर सभी हाजी तो जा नहीं रहे जो हाजी आपने बुक करके रखे है तो इतना तो उन्होंने हमको भरोसा दिया है और राइटिंग में भी लिख के दिया हुआ यही हाजी को आपको अगले साल वापस रोल ओवर करना है इसका जो पैसा पड़ा है वो आईबान के अंदर सेफ है किसी के का हाजी का पैसा कहीं गया नहीं है ઘટાડા અંગે આ અંગે આગામી આયોજન માટે પણ ચર્ચા કરવામાં આવી હતી અને ગુજરાત સરકાર તેમજ રાજ્ય સરકાર કેન્દ્ર સરકાર અને સાઉદી સરકારને પણ રજૂઆત કરવા માટેની વિચારણા કરવામાં આવી હતી દર્શક મિત્રો આ સુધીના સમાચાર સમાચારની ખાસ ગતિવિધિ માટે આપ નિહાળતા રહો એસ લાઈવ ન્યૂઝ બુલેટિન નમસ્કાર